अगर आपको अपने फोन में तेज साउंड सुनाई दिया हो और साथ में आपातकालीन मैसेज भी आया हो तो घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि सिर्फ आप अकेले नहीं हैं। देश में बहुत सारे एंड्रॉइड स्मार्टफोन्स पर ऐसा मैसेज आया और सायरन भी बजा है। मैसेज भले इमरजेंसी से जुड़ा हुआ हो, लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि ये एक टेस्ट मैसेज है जो सरकार की तरफ से भेजा गया है। ये मैसेज सरकार के पैन इंडिया इमरजेंसी अलर्ट सिस्टम का हिस्सा है, जो उनके साथ मिलकर डेवलप किया गया है। सरकार ने कई स्मार्टफोन पर टेस्ट फ्लैश मैसेज भेजकर अपनी आपातकालीन चेतावनी प्रणाली का परीक्षण किया। दरअसल राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के सहयोग से किसी आपदा के दौरान आपातकालीन संचार को बढ़ाने और पब्लिक सेफ्टी के लिए ब्रॉडकास्ट अलर्ट सिस्टम का प्रशिक्षण कर रहा है। देश के विभिन्न हिस्सों में अलग अलग समय पर ऐसे संदेश भेजकर अलर्ट किया जा रहा है। इस तरह के बुनियादी ढांचे का उपयोग आपात स्थिति के दौरान देश भर में समाचार शीघ्रता से भेजने के लिए किया जाएगा। इस संदेश को देश के मोबाइल ऑपरेटरों के माध्यम से जल्दी कैसे भेजा जाए, इसका प्रशिक्षण किया जा रहा है। ये पहली बार नहीं है, इससे पहले भी इस तरह का संदेश भेजकर अलर्ट कार्य किया जा चुका है और भविष्य में भी होगा। अगर आपको भी ऐसा कोई संदेश मिलता है तो घबराने की कोई बात नहीं है। पचास 50,000 लोगों को अपनी मंजिल से है जोड़ा और नई उत्साह के साथ आए हैं फिर से थामने आपका हाथ। श्री शांति होंडा।